ଏଭଳି ଏକ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆମ ମାନ୍ୟବର ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ଅନୁମୋଦन ରେ विकास ग्रुप एठारे जो हाउस बोट गरुड़र जो व्यवस्था करागला विकास ग्रुप मैनेजमेंट जरिया वास्तविक भाव आमर गोटे अर्थनीति को सफल रूपायन दे पार बोली आशा रखुची एवं यही जो कार्यक्रम है विश्व चिलिकार जो सुनामटी अच्छी तो से दृष्टिकोण ये हाउस बोट अरेंजमेंट एटा अत्यंत आवश्यकता थिला एवं से भावना रे आज विकास ग्रुप आसिक एठारे कार्यक्रम नहीं आम सरकार फुल सपोर्ट रोची। निश्चित भाव में आमर जिला गोटे खुशी दिन एभली एक कार्यक्रम चिलिकार आरंभ करा जहाँ ओडिशा रे प्रथम एवं निहाती भाव में यह पर्यटन शिल्पर यथेष्ट विकास कराइब एवं स्थानीय अंचल उन्नति सह स्थानीय लोकंकर अर्थनैतिक प्रगति रे सहायक हो। मत्स्यजीवी मान यार किसी प्रभाव नहीं कारण ये जो अत्याधुनिक एवं विलासपूर्ण हाउस बोट करा सेठी जो मैंने आसवे सांगे से माने बाहर पर्यटक आसवे ओडिशार आसवे भारत बाहर आसीपारती तेणु चिलिका अंचल जो मैंने आम स्थानीय व्यवसायी अच्छा जो मैंने माछ मारुंट कंकड़ा धरुंट से मानकर सामग्री ही हाउस बोट्रे व्यवहार लगे जहाँ आमर आमिष हो बा निरामिष हो जेकोसी खाଇବା सामग्री एवठू ही लोक मान पाखु किणा ही व्यवहार करा एवं एथिरे कौनसी प्रकार स्थानीय अंचल लोक मानकर कौनसी अर्थनीति रे प्रभाव पड़ो ना। आज गरुड़ा जो कि आमर ओडिशार प्रथम सुपर लग्जरियस हाउस बोट आज उद्घाटन वाले जाऊँगी रिचुआल मोड आज श्री नवीन पट्टनायक आम ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इनाग्रेट करेंगे। मुझे प्रथम धन्यवाद देवी आम टूरिज्म डिपार्टमेंट जार सहयोग में आज आम स्वप्न आज साकार हो पारा बुकिंग ऑफलाइन रे आम जेदे भी यार ऑफिस अच्छी आम सब सोशल मीडिया बहुत स्तर आम प्रमोट करुँ लोकंर बहुत बढ़िया रिसीव कर सोशल मीडिया माध्यम आम बुकिंग नंबर कंटाक्ट नंबर पाई लोक बुक करेंगे कि आसता 4-6 मास पर आम बोट टाक ऑनलाइन बुकिंग रे भी आम प्लेटफॉर्म रे छाड़ू द्वारा कि राज्य चिलिका रे आज आरंभ होईची हाउस बोट सेवा गरुड़ चिलिकार नील जलराशि होटेल भली सुविधा नहीं पारे पर्यटक आज यहाँ उद्घाटन कर माननीय मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक तेबे यह हाउस बोट गरुड़ पर्यटक को केते आकृष्ट करिवो ताहा देखिबाकू बाकी रहिला। खोर्धारू गोविंद चंद्र पंडा ETV भारत।